The distance between two slits is 2 mm. The screen is at a distance of 120 cm. 1.2 meter. What is the smallest distance from the central maximum where the bright fringe due to the light of wavelength 6500 and 5200 angstrom coincides? Lambda 1 is equal to 6500 angstrom. Lambda 2 is equal to 5200 angstrom. He is asking that what is the least distance from the central maximum where the bright bands due to the two wavelengths coincide with each other. Bright band दो wavelengths की वजह से जो है एक दूसरे के साथ क्या करे coincide करे. He is asking that कि भाई कितना distance है. तो इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं. इसको हम two method से कर सकते हैं. By calculate the different positions of maximas due to wavelength lambda 1. And what are the positions of the maximas due to the wavelength lambda 2? Karo calculate. Pehla maxima kahan aayega, dusra maxima kahan aayega, tisra maxima kahan aayega. And for simplicity, don't put the numerical values. I am writing it as 5 lambda and I am writing it as 4 lambda. जानबूझ करके मैं थोड़ा सा सिंपल लेकर के आ रहा हूं कि भाई आपने न्यूमेरिकल वैल्यूज पुट नहीं करनी है. What will be the positions of the maximas due to the first wavelength and what will be the positions of the maximas due to the second wavelength? Positions of the maximas due to the first wavelength and positions of the maximas due to the second wavelength. Waiting for the solution. You know that the position of the maxima is n lambda d divided by small d. Capital D, small d, dono patterns ke liye same hai. So what are the positions of the maximas due to the first wavelength? Lambda 1 ki wajah se, lambda 2 ki wajah se, this is the central maxima, this is the first maxima, this is the second maxima, this is the third maxima, this is the fourth maxima, this is the fifth maxima, this is the sixth maxima. I think you have calculated this as 0, this as also 0, right? This is 5 lambda d by d, this is 10 lambda d by d, this is 15 lambda d by d, this is 20 lambda d by d. This is 25 lambda d by d. इतना कितने लोगों को समझ में आया? I have put the value of lambda 1 is equal to 5 lambda. यहां पर लिख रहा हूं, this is 4 lambda d by d, 8 lambda d by d, 12 lambda d by d, 16 lambda d by d, and this is 20 lambda d by d. These two coincides with each other. बताओ? Yes sir. ये दोनों एक दूसरे के साथ क्या कर जाएंगी? Coincide कर जाएंगी. Lambda 1 का fourth maxima और lambda 2 का fifth maxima एक दूसरे के साथ क्या करेंगे? Coincide करेंगे. ठीक है? अब अगर आप आगे जा करके चलो, तो I think 20 का 40, lambda 1 का eighth maxima और लैम्डा 2 का 10th मैक्सिमा एक दूसरे के साथ क्या करेगा? कोइंसाइड करेगा. व्हाट इज द क्वेश्चन? ही इज सेइंग दैट द क्वेश्चन इज दैट व्हाट इज द लीस्ट डिस्टेंस फ्रॉम द सेंट्रल मैक्सिमा. व्हाट इज द लीस्ट डिस्टेंस फ्रॉम द
central maxima where the maximas due to wavelength 6500 angstrom and 5200 angstrom coincides with each other. Either calculate कोई सा भी ये आ ही गया आपके पास आ ही गया है, इन दोनों की वैल्यू आप देखेंगे सेम ही आ रही है तो ये सेम आ गया. आइदर द कैलकुलेट द डिस्टेंस ऑफ फोर्थ मैक्सिमा ड्यू टू द फर्स्ट और कैलकुलेट फिफ्थ मैक्सिमा ड्यू टू द सेकेंड. ठीक है, ये तो हमारा हिट एंड ट्रायल मेथड था. अब अगर हम इसको डायरेक्ट कैलकुलेट करके चलेंगे हाउ इट कम्स आउट टू बी, इसके लिए n इज इक्वल टू 4 आ जाए और इसके लिए n इज इक्वल टू 5 आ जाए, तो हम यहां पर डायरेक्ट कैलकुलेट कर लेंगे. कैसे कैलकुलेट कर लेंगे, दो एथलीट साथ रन करना स्टार्ट करे किया, दो एथलीट्स ने एक सर्कल में रन करना स्टार्ट किया, दोनों का स्टार्टिंग पॉइंट सेम था, एक की स्पीड ज्यादा थी एक की स्पीड कम थी, तो डेफिनेटली जब वो दोबारा मीट करेंगे फर्स्ट टाइम, तो एक ने दूसरे के कंपैरिजन में एक चक्कर ज्यादा लगा दिया. आ रहा है समझ में क्या करो भाई, एक आगे निकल गया एक पीछे रह गया, और जब वो दोबारा मीट करेंगे तो डेफिनेटली एक एथलीट ने दूसरे के कंपैरिजन में एक चक्कर ज्यादा लगा दिया. तो बेटा ये हो गया मेरे पास एन लेमडा वन डी डिवाइडेड बाई डी इज इक्वल टू एन प्लस वन लेमडा टू डी डिवाइडेड बाई डी. भाई पहले की स्पीड की क्या थी, लेमडा वन थी, दूसरे की स्पीड क्या थी हमारे पास लेमडा टू थी, तो क्या हो गया मेरे पास ये हो गया मेरे पास n लैम्डा 1 d डिवाइडेड बाय स्मॉल d इज इक्वल टू n प्लस 1 लैम्डा 2 d डिवाइडेड बाय स्मॉल d. फ्रॉम हियर यू विल गेट n इज इक्वल टू 1, नहीं सॉरी n इज इक्वल टू हाउ मच 4 आ जाएगा. यहां से आपके पास n की वैल्यू क्या आ जाएगी, 4 आ जाएगी, तो आपके पास लीस्ट डिस्टेंस आ जाएगा फोर्थ मैक्सिमा फॉर द वेवलेंथ 6500 एंगस्ट्रॉम एंड फिफ्थ मैक्सिमा फॉर द वेवलेंथ 5200 एंगस्ट्रॉम. और बताओ टेंथ सेवंथ फिफ्थ द इंटरफेरेंस फ्रिंजेस फ्रॉम द सोडियम लाइट 5890 एंगस्ट्रॉम. बेटा एक काम किया करो आप ना कोशिश किया करो कि इनको सॉल्व करके और आप अपने ग्रुप में डाल दो, सॉल्यूशन नहीं डाउट्स जो है वो अपने फिजिक्स के ग्रुप में डाल दो, और दूसरे बच्चे भी देखा करो, अगर दूसरे बच्चे को किसी को वो क्वेश्चन आता है तो वो उसका सॉल्यूशन डाल दे. ठीक है बेटा, द इंटरफेरेंस फ्रिंजेस फ्रॉम सोडियम लाइट लैम्डा इज इक्वल टू 5890 एंगस्ट्रॉम इन ए डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट हैज एंगुलर विड्थ ऑफ 0.2 डेल्टा थीटा इज इक्वल टू 0.2 डिग्री फॉर व्हाट वेवलेंथ विल दिस स्लिट बी विड्थ वी 10% ग्रेटर. डेल्टा थीटा डैश इज इक्वल टू डेल्टा थीटा मल्टीप्लाइड बाई 110 डिवाइडेड बाई 100. मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन में कोई जान थी, जानबूझ करके आप क्या कहते हैं आपका वजन अगर 50 किलो है तो आप जानबूझ करके एक 25 किलोग्राम के पहलवान से हार गए जानबूझ करके. नहीं हार गए. व्हाट इज द एंगुलर विड्थ, व्हाट इज द एंगुलर विड्थ, व्हाट इज द एंगुलर विड्थ. न्यूमेरिकल ऐसे थोड़े ही आएंगे, न्यूमेरिकल पढ़ो, एंगुलर विड्थ का फार्मूला कॉपी में से देखो और फिर सॉल्व करो, अपने आप होगा. एंगुलर विड्थ का क्या फार्मूला है, एंगुलर विड्थ का फार्मूला होता है लैम्डा अपॉन डी, सबकी कॉपी में लिख रखा है. और फिर फॉर व्हाट वेवलेंथ दिस विड्थ विल बी 10% ग्रेटर, तो आप अपनी क्लास में 40 बच्चे बैठे हो तो 10% ग्रेटर का मतलब भी आप सबको पता है, दिस इज 10% ग्रेटर. ठीक है,
तो आपका आंसर बताओ, व्हाट विल बी द वेवलेंथ फॉर विच दिस एंगुलर विड्थ विल बी 10% ग्रेटर। इसकी जरूरत ही नहीं है, इसकी जरूरत ही नहीं है। What will be the wavelength for which the fringe width will be 10% greater? मोटी सी बात है, मेरे को ऐसा लगता है कि वेवलेंथ भी 10% ग्रेटर ही बनेगी। वेवलेंथ भी क्या बनेगी? 10% ग्रेटर ही बनेगी, क्योंकि एंगुलर विड्थ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ। तो हमारे पास लैम्डा डैश किसके बराबर आ गया? लैम्डा डैश आ गया हमारे पास 110 डिवाइडेड बाय 100 लैम्डा के बराबर आ गया। तो ये आपके पास 110 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय 5890 एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया। 11 निवासी आ जाएगा जो भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ कौन सा? 7। A two-slit Young's interference experiment is done with monochromatic light of wavelength 6000 angstrom. Lambda is equal to 6000 angstrom. The slits are 2 mm apart. The fringes are observed on a screen 10 cm away from the slits. This is 2 mm, this is 10 cm. Chalo, fir bhi, again capital D is much greater than small d. Kafi bada hai abhi bhi. Now a transparent plate of thickness 0.5 mm is placed. 0.5 mm is placed in front of one of the slits and it is found that the interference pattern shifts by 5 mm. Shift is equal to 5 mm. कौन करके बताएगा ये क्वेश्चन? कौन करके बताएगा ये क्वेश्चन? बात वही हुई ना कि घर पे काम करने की कोशिश नहीं करी। किसने पूछा ये क्वेश्चन? आपने पूछा, कुछ भी तो है नहीं इसमें, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। डायरेक्टली तो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है आपका। सॉलिड डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। कॉपी में देखो, जब आप ट्रांसपेरेंट शीट रास्ते में डाल देते हो तो अपना शिफ्ट कितना हो जाता है, ढूंढो कॉपी में। जब आप ट्रांसपेरेंट शीट रास्ते में डाल देते हो तो शिफ्ट कितना होता है, कॉपी में ढूंढो। वाई डी डिवाइडेड बाय कैपिटल डी, दिस इज द ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस। प्लस म्यू माइनस वन इंटू टी, दैट इज द ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस। एंड फॉर द सेंट्रल मैक्सिमा दिस इज इक्वल टू व्हाट? दिस इज इक्वल टू व्हाट? जीरो। तो यहां पर क्या हुआ आपके पास? यहां पर आ गया आपके पास वाई इज इक्वल टू नेगेटिव ऑफ, नेगेटिव में यूज नहीं कर रहा, म्यू माइनस वन इंटू टी मल्टीप्लाइड बाई कैपिटल डी डिवाइडेड बाई स्मॉल डी। ही इज सेइंग दैट द सेंट्रल मैक्सिमम शिफ्ट्स बाई 5 mm इज इक्वल टू
mu minus 1, I don't know what is mu. T is given to be 0.5 mm. T is given, D is given to be 10 centimeter. हाँ 100 mm में कर लेते हैं इसको भी 100 mm. और चौथी चीज क्या बस आप बता रखी है इसने स्मॉल डी किसके बराबर 2 mm. ठीक है ये डेसिमल हटा देता हूं डिवाइडेड बाई कितना कर देता हूं 10 कर देता हूं. अब हमारे पास ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया ये mm इस mm से कैंसिल हो गया ये mm आपका इसका mm से कैंसिल हो गया 5 भी कैंसिल हो गया 2 से 5 mu minus 1 is found to be equal to 1/5 mu minus 1 is found to be equal to what 1/5 therefore value of mu is आ गई नहीं आ गई करा होता तो होता ना. और क्वेश्चन बताओ 10th क्या हुआ बेटा हमारे पास. हाँ ये भी ध्यान रखना कि इस क्लास कल को लोग देखेंगे कि भाई ऐसे क्लास की वीडियो भी जा रही है जो उसमें जिसको ये क्वेश्चन नहीं आते और भी 8-10 साल बाद में अपना भी देख लेना कि हमें ये क्वेश्चन नहीं आते थे गलती से फिजिक्स लेक्चरर बन जाओ. क्वेश्चन नंबर 10 अ मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट लैम्डा इज इक्वल टू 5890 एंगस्ट्रॉम लैम्डा इज इक्वल टू 5890 एंगस्ट्रॉम इज एट द फोकस ऑफ ए कॉन्वेक्स लेंस ए बी आर टू ट्यूब्स ऑफ लेंथ 20 सेंटीमीटर ईच फिल्ड विद एयर two tubes each of length 20 centimeter each filled with air the point O is equidistant from S1 and S2 this is point O Air in tube B is now replaced by chlorine, which results in the displacement of interference pattern by N is equal to 20 fringes downward. Shift is equal to Shift is equal to 20 lambda d divided by small d. Find refractive index of chlorine. Mu is equal to what? If refractive index of air is 1.00028, kham ka dar gaye. ये पहलवान तो डालडा खाया हुआ है और क्या खाम खा डर गए. ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस तो है ही जीरो बताओ है कि नहीं है. ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस कितना है जीरो के बराबर है. ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस कैलकुलेट करना है
ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस कैलकुलेट करना है तो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस इसका पहले लिख लेता हूं मैं ताकि पॉजिटिव आ जाए। ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस किसके बराबर हो गया, म्यू माइनस वन इंटू 20 सेंटीमीटर, म्यू माइनस वन इंटू 20 सेंटीमीटर। इसने एडिशनल पाथ डिफरेंस प्रोड्यूस कर दिया क्लोरीन ने इतना, और एयर ने कितना किया माइनस 1.00028 माइनस वन इंटू 20 सेंटीमीटर, इतना पाथ डिफरेंस प्रोड्यूस कर दिया ना हमारे को। ये आपके पास पाथ डिफरेंस आ गया, ये वाला पाथ डिफरेंस और ये वाला पाथ डिफरेंस आ गया आपके पास, ठीक है। क्या कहता है ये, शिफ्ट्स इंटरफेरेंस पैटर्न बाय दस, तो ये हमारे पास एडिशनल पाथ डिफरेंस आ गया, एडिशनल पाथ डिफरेंस आ गया। क्या पाथ डिफरेंस है हमारे पास, वापस में अगर आपसे बात करके चलूं तो वाई डी अपॉन कैपिटल डी प्लस दिस। तो इसको मैं क्या लिख दूं, इसको मैं लिख देता हूं वाई डी अपॉन कैपिटल डी, ये पाथ डिफरेंस आ गया मेरे पास। टोटल जीरो के बराबर लिखना था मेरे को, ये टोटल किसके बराबर लिखना था, जीरो के बराबर लिखना था। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ वाई, वाई की वैल्यू कितनी है, वाई इज द शिफ्ट, वाई इज द शिफ्ट किसके बराबर है, 20 लैम्डा कैपिटल डी डिवाइडेड बाई स्मॉल डी, ये डी से ये डी कैंसिल हो गया, कैपिटल डी से कैपिटल डी कैंसिल हो गया, किसके बराबर आ गया है बेटा, 20 से 20 कैंसिल हो गया, 20 से 20 कैंसिल हो गया, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर भी काटो, लैम्डा कितना है, लैम्डा कितना है, लैम्डा है 5890 इंटू 10^-8, सेंटीमीटर से क्या कैंसिल हो गया, सेंटीमीटर भी कैंसिल हो गया, ठीक है। तो ये मेरे पास आ गया, प्लस ये 10^-8 है, तो इसको मैं एक काम करता हूं 10^-5 में कन्वर्ट कर लेता हूं, यहां डेसिमल कर लू, यहां डेसिमल करने के बाद में ये किसके किस में कन्वर्ट हो गया, 10^-5 में, और ये अगर मैं लिखूं तो ये मेरे पास हो गया 28 × 10^-5, क्लियर। ऐड कर दूं तो ये हो गया मेरे पास 28 × 5 = 33, 33.890 × 10^-5, तो आपके पास क्लोरीन का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स किसके बराबर आ गया, क्लोरीन का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स आ गया आपके पास 1+0.00, सामने है आपके जो भी है। किस किस को समझ में आया, डालडा वाला पहलवान था चित मारा, और बताओ, अब ये मत ढूंढने लग जाना कभी, क्या कहते हैं ये पहलवान हल्का और हमने पूछ लिया हो, कोई बात ना पूछ लो, कई कई बार हल्का पहलवान भी परेशानी क्रिएट कर देता है, और क्या, और बताओ बेटा, 11th, A glass plate of refractive index 1.5 is coated with a layer of thickness T. A glass plate of refractive index 1.5 is coated with a layer of thickness T. Glass plate refractive index 1.5, इसको coating कर रखी है किसी layer की of thickness T.
refractive index 1.8. Light of wavelength lambda traveling in air is incident normally on the layer. It is partly reflected at the upper end and the lower surfaces of the layer, and the two reflected rays intersect. Write the condition for their constructive interference. लैम्डा इज इक्वल टू 648 नैनोमीटर. ये मैं सही मायने में कहूंगा कि आपको नहीं आता, क्योंकि मैंने आपके साथ ये कॉन्सेप्ट डिस्कस नहीं किया है. यानी ये सही मायने में क्वेश्चन था आपके लेवल. इससे पहले के सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाने चाहिए थे, और ये अटकना चाहिए था क्योंकि कॉन्सेप्ट नहीं पड़ा. और कोई न्यूमेरिकल बताओ, यू विल डिस्कस दिस एज लेटर. 11 के बाद बताओ. 22. Question number 22. In a Young's experiment, the light source is at a distance L1 20 micrometer and L2 40 micrometer from the slits. What is the question? Question is that there is a slit. This is the slit S1, this is the slit S2. This is point P, point of observation. This is the center, and I am assuming that this is Y. The original source is here, not equidistant from the two source, two slits. One is at a distance L1, 20 micrometer, 20 into 10 raised to the power minus 6 meter. L2, 40 micrometer. L2, that is equal to 40 into 10 raised to the power minus 6 meter. The light of wavelength 500 nanometer. Lambda is equal to 500 into 10 raised to the power minus 9 meter. Incident on the slit separated by 10 micrometer. D is equal to 10 micrometer, 10 into 10 raised to the power minus 6 meter. A screen is placed at a distance capital D away from the slits as shown in figure. Capital D is not given. Capital D is not given. The values of theta relative to the central line where maxima appear on the screen. Values of theta where the central maxima will appear. Aur dusra, how many maxima will appear on the screen? Wo bhi dekhenge. How many maxima will appear on the screen? किस किस के दिमाग में आता है क्वेश्चन? ये पहलवान ये भी हल्का ही है. पहलवान ये भी हल्का ही है. एक दाव बता देता हूं, चित मारो फिर उसको. क्या दाव बता दो? बता देता हूं, SS2 plus S2P
minus S S1 plus S1 P is equal to N lambda for maxima. S S2 plus S2 P minus S S1 plus S1 P is equal to N lambda for maxima. बता दिया था, करो कैलकुलेट। है बेटा, बेटा ही इज आस्किंग पोजीशन ऑफ एंगुलर पोजीशन ऑफ मैक्सिमा। तो जब तुम एंगुलर पोजीशन ऑफ मैक्सिमा निकालोगे, यहां पर तुम्हारे पास लीनियर पोजीशन ऑफ मैक्सिमा आ जाएगा। द यू विल गेट द वैल्यू ऑफ वाई वेयर यू विल गेट द पोजीशन ऑफ मैक्सिमा। यहां से क्या मिलेगा आपको, वैल्यू मिलेगी, किस चीज की वैल्यू मिलेगी, वाई की वैल्यू मिलेगी, जहां पर आपका क्या आकर होगा, मैक्सिमा आकर होगा। एंगुलर पोजीशन निकालने के लिए क्या करोगे आप, एंगुलर पोजीशन निकालने के लिए आप वाई को कैपिटल डी से डिवाइड कर दोगे। वाई को किससे डिवाइड कर दोगे, कैपिटल डी से डिवाइड कर दोगे। तो मैंने आपको दाव बता दिया, तो इस पहलवान को चित मार दो। अरे इस पेन को टिका ले आगे, उसमें एस एस टू एस एस टू पी क्या दे रखा है, लिख दे आगे। हाँ, कैपिटल डी की फॉर्म में आएगा ना बेटा, कैपिटल नहीं, ये डी जो है मेरा इस तरफ आना चाहिए, ऊपर आना चाहिए। हाँ तो वाई की वैल्यू तो ऊपर आनी चाहिए, है हाँ, डी से डिवाइड करेगी। अच्छा चल देखते हैं, ये प्रिंट में प्रॉब्लम है, डी वाज आल्सो गिवन। ठीक है बेटा, क्योंकि इसने लिख रखा है ए स्क्रीन इज प्लेस्ड एट ए डिस्टेंस डी इज इक्वल टू, डी इज इक्वल टू, यानी कैपिटल डी इज आल्सो गिवन। शायद डी कैंसिल नहीं हो रहा, शायद एक जगह डी कैंसिल नहीं हो रहा, शायद नहीं हो रहा। एस एस टू एस एस टू माइनस एस एस वन तो हो गया आपके पास 20 इंटू 10 रेज टू द पावर माइनस 6। एस एस टू माइनस एस एस वन तो किसके बराबर हो गया, 20 इंटू 10 रेज टू द पावर माइनस 6 प्लस वाई डी अपॉन कैपिटल डी इज इक्वल टू व्हाट, इज इक्वल टू व्हाट, एन लैम्डा। तो मेरे पास वाई डी अपॉन कैपिटल डी किसके बराबर आ गया, एन लैम्डा माइनस 20 इंटू 10 रेज़ टू द पावर व्हाट, माइनस 6। ठीक है बेटा, नहीं ये जाकर के इधर क्या हो गया आपके पास, ये जाकर के इधर क्या हो गया आपका, माइनस हो गया। ये डी अपॉन डी हटा देता हूं, यहां पर कैपिटल डी अपॉन स्मॉल डी लगा देता हूं, नहीं डी कैंसिल हो रहा है, डी कैंसिल हो रहा है। व्हाट इज द एंगुलर विड्थ, व्हाट इज द एंगुलर विड्थ, ये मेरे पास हाइट है, ये मेरे पास बेस है, ये मेरे पास एंगल थीटा है, थीटा इज वेरी स्मॉल, देन व्हाट इज टेंजेंट थीटा, वाई बाई डी। तो ये मेरे पास हो गई एंगुलर विड्थ। ठीक है, व्हाट विल बी द पोजीशन ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा, पुट एन इज इक्वल टू जीरो, क्या पुट कर दोगे आप, एन इज इक्वल टू जीरो। फर्स्ट के लिए क्या होगा फिर आपका, एन इज इक्वल टू वन, ऊपर भी आ जाएगी और नीचे भी आ जाएगी। एन इज इक्वल टू टू, एन इज इक्वल टू थ्री, एन इज इक्वल टू फोर, एन इज इक्वल टू फाइव, एन इज इक्वल टू सिक्स, ऐसे कैलकुलेट करके आप कैलकुलेट कर दोगे।
और बताइए, नहीं कुछ ज्यादा मटेरियल नहीं है, समझ में आ जाएगा, थोड़ा कोशिश करोगे तो। मैं डाल दूंगा प्योर कॉपी, व्हाट्सएप वाली कॉपी एक बार चेक कर लेना, उसके साथ वो कर लेना। ठीक है बेटा, बेटा इसको एक बार दबा करके दोबारा दबा दे।